पापा की परियों के गजब कारनामे देखने के लिए तैयार हो जाओ। भाई सबसे पहले इन दीदी को देखो जो कबूतर उड़ाने जा रही थी, लेकिन कबूतर तो उड़े नहीं पर दीदी। इन दीदी को देखो, नहीं मैं कुछ नहीं कहूँगा, लेजेंड लोग समझ जाएंगे कि क्या हुआ है दीदी के साथ। तू समझा? अब भाई एक बार इन दीदी को देखो। ऐसा ढूंढो कि 4 लोग पूछे कि बहन कितने सोमवार किए थे। अरे दीदी जो तुमने ढूंढा है ना, उसे लोग देखकर पूछेंगे कि बुढ़ा कब तक जिएगा। अब यहाँ पर भाई अपना मस्त बॉडी